लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। इस वीडियो में जानते हैं मोर की खुसूसियात। मोर एक खूबसूरत परिंदा है। मोर एक रंगीन परिंदा है जिसकी खूबसूरती और रंगों की शानदार म्यूजिक इंसानों को मुतासिर करती है। मोर का दम बहुत लंबा होता है और उस पर छोटे छोटे पर भी रंगीन नक्श होते हैं जो उसकी खूबसूरती में शामिल होते हैं। मोर सिर्फ जमीन पर नहीं घूमते, वो अपनी बहुत बड़ी दम के बावजूद उड़ सकते हैं। शिकारियों से बचने के लिए दरख्तों पर जा सकते हैं। मोर सिर्फ नीले नहीं होते, असल में 3 अक़साम हैं जिनमें सब्ज़ और कम मरूफ सफ़ेद मोर शामिल हैं। आर्टिस्टिक खसूसियत। मोर के उन पंखों को बड़े बड़े आर्टिस्ट्स इस्तेमाल करते हैं